अरे ओ मेरे नालायक पति, जल्दी से जा और मेरे लिए क्रिश्चियन वाला मछली लेकर आ। अरे हाँ जानू, चलो मैं इस मछली को मारकर ऊपर ले जाता हूँ। ये लो जानू मछली। अरे मेरे नालायक पति, मुझे मछली नहीं बल्कि क्रिश्चियन वाला मछली चाहिए, जल्दी से जा और मेरे लिए क्रिश्चियन वाला मछली लेकर आ। अरे जानू, मेरा तो ऑक्सीजन खत्म हो गया। चिंता मत करो जानू, ये लो दर्द की दवाई और फिर से नीचे जाओ। अरे वाह, गोल्डन वाला मछली। चलो मैं इसे मार देता हूँ और अपने जानू के पास ले जाता हूँ। ये लो जानू, तुम्हारा फेवरेट मछली। मुझे तो इन दोनों पर बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा है। अरे मेरा ऑक्सीजन तो थोड़ा सा ही बचा है, चलो मैं फिर भी नीचे जाता हूँ। अरे ओ जाने मत, देखो मेरे पास गोल्डन वाला विशाल मछली है। तुम मेरे गाड़ी में बैठ जाओ और चलो, अब हम दोनों ऐस मौज करेंगे। अरे मेरा ऑक्सीजन तो खत्म हो गया दोस्तों, अब आप लोग ही मेरी हेल्प कर सकते हैं। प्लीज वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।